नज़्म का उन्वान है मोहब्बत। मोहब्बत पहली बारिश के थिरकते बूंद का मंजर। मोहब्बत आसमां पर है धनक रंगों का एक झूमर। मोहब्बत आजमाइश है, मोहब्बत सब्र का जेवर। मोहब्बत को समझना है तो पहले या मोहब्बत कर। मोहब्बत है तेरा चेहरा, तेरी बातें, तेरी आंखें। मोहब्बत तेरी आदत है, मोहब्बत मेरी हाजत है, मुझे तेरी ज़रूरत है। मोहब्बत एक कहानी है, मोहब्बत जिंदगानी है। मोहब्बत के खजाने को ज़हे किस्मत ही पाते हैं। ज़हे किस्मत से हम दोनों उसी हल्के में आते हैं। एक मंजूम गज़ल जिसका मतलब पेश कर रहा हूँ। बिछड़कर मुझसे ऐसा जा रहा है, बिछड़कर मुझसे ऐसा जा रहा है, पलक से जैसे तारा जा रहा है। इधर मैयत उठाई जा रही है, उधर सहरा सजाया जा रहा है। ये रिश्ता उसकी मर्जी से नहीं है, जबरदस्ती कराया जा रहा है। मेरी चाहत को मुझसे दूर करके मेरा सपना उजाड़ा जा रहा है। यहाँ से मोड़ दो मेरा जनाजा, यहाँ से मोड़ दो मेरा जनाजा। ये उसके घर का रास्ता जा रहा है। कहीं वो रो के सबसे ये न कह दे, मेरी जान का जनाजा जा रहा है। मेरे बिन अब उसे जीना है क्योंकि, मेरे बिन अब उसे जीना है क्योंकि मेरी जान फरिश्ता जा रहा है। उसे कह दे कोई जाकर ये आसिफ, तेरा आशिक अकेला जा रहा है। एक नज्म है जिसका उन्वान है रकीब। तू उसका महबूब है जानता हूँ, तू उसका महबूब है जानता हूँ। समझ के पानी मुझे तो उसकी हथेलियों में थमा न देना, वगर न सुन ले तेरे ही हाथों तेरे रकीबों से जा मिलूंगा। गुलाब जैसे लबों को छूकर गले से होकर वो एक दिल जो तड़प रहा है किसी की खातिर, मैं उसके सारे गमों को धोकर नसों के जरिए शरीर के मैं हर एक हिस्से से जा मिलूंगा। और उस पे ये भी जुबां से उसकी मैं अपने हक में अगरचे कहने को ना लगाऊं कि मैं हूँ उसका, तो मुझको कहना। यकीन नहीं है बताऊं कैसे, तो फिर ये सुन ले। नसों के जरिए हर एक एहसास को साथ लेकर कुछ इस अदा से तेरी मोहब्बत की आंख से मैं निकल पड़ूंगा कि वो भी ना चाहते हुए बस यही कहेंगी, ये आंख से जो गिरा है मेरी, कभी यही था मेरा सहारा, मेरे हर एक दर्द का मदावा। इसी ने तन्हाइयों से मुझको सिखाया लड़ना, यही तो था वो जो हम सफ़र था, जो आज मुझसे अलग हुआ है। ये मेरा हमदम, ये मेरा साथी, ये मेरा आंसू। तो उसका महबूब है जानता हूँ, समझ के पानी मुझे तो उसकी हथेलियों में थमा न देना, वगर न सुन ले तेरे ही हाथों तेरे रकीबों से जा मिलूंगा। गज़ल का मतलब है कुछ खबर भी है क्या हुआ मेरे साथ, कुछ खबर भी है क्या हुआ मेरे साथ। एक आशिक था मर गया मेरे साथ, अब किसे अपना दर्द बतलाऊं, अब किसे अपना दर्द बतलाऊं, जिसको बतलाया रो पड़ा मेरे साथ। ये मुकद्दर नहीं तो फिर क्या है, ये मुकद्दर नहीं तो फिर क्या है, जो ना होना था वो हुआ मेरे साथ। तू भी रंजूर है तो हाथ मिला, तू भी रंजूर है तो हाथ मिला,
गम को पी लेंगे, बैठ जा मेरे साथ। मेरे चेहरे पे क्या लिखा है बता। ऐ कयाफा शनास आ मेरे साथ। मौत आ जाए इस मोहब्बत को, मौत आ जाए इस मोहब्बत को, खत्म हो जाए मसला मेरे साथ। एक गज़ल का मतलब ये भी देखिए कि मेरे एहसास का अनमोल दर्पण टूट जाएगा। मेरे एहसास का अनमोल दर्पण टूट जाएगा। तुम्हारे तल्ख लहजे से मेरा मन टूट जाएगा। मेरे एहसास का अनमोल दर्पण टूट जाएगा। तुम्हारे तल्ख लहजे से मेरा मन टूट जाएगा। दिलों में रंजिशें होंगी तो एक दिन घर के आंगन में खड़ी हो जाएगी दीवार, मस्कन टूट जाएगा। खताए दरगुजर करना मेरी आदत पुरानी है। खताए दरगुजर करना मेरी आदत पुरानी है। मेरे अखलाक देखेगा तो दुश्मन टूट जाएगा। मियाँ तालीम से आरास्ता कीजिएगा बच्चों को। मियाँ तालीम से आरास्ता कीजिएगा बच्चों को। अगर ये राह भटके इनका बचपन टूट जाएगा। तुम अपनी शेर फहमी का जो आला लेके आए हो वो मेरी सोच के धारों के कारण टूट जाएगा। फने कोज़ागरी से तुम अभी वाकिफ नहीं आसिफ। फने कोज़ागरी से तुम अभी वाकिफ नहीं आसिफ। जरा सी आग दहकेंगी तो बर्तन टूट जाएगा। तुम्हारे तल्ख लहजे से मेरा मन टूट जाएगा। मेरे एहसास का अनमोल दर्पण टूट जाएगा। किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, किसी को ज़मीं किसी को आसमां नहीं मिलता, मगर दोस्तों इंडी फिल्म्स वर्ल्ड पे आपको मिलेगा शायरी का भंडार। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया। नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग महाभारत की बात करने वाले हैं। आज महाभारत के युद्ध का 17वां दिन है और कौरवों की सेना का प्रधान सेनापति अंगराज कर्ण को बनाया गया है। आज अर्जुन और कर्ण दोनों एक दूसरे को मरने मारने के ठान के एक दूसरे के सामने आ चुके हैं और उनका घमासान युद्ध चल रहा है। इस युद्ध के वर्णन को मैंने एक कविता के माध्यम से प्रस्तुत करने का छोटा सा प्रयास किया है। कविता का नाम है कौन्तेय वर्सेस कौन्तेय। महाभारत के युद्ध का वो 17वां था दिन। महाभारत के युद्ध का वो 17वां था दिन। वीरों की आत्माओं से शरीर रहा छिन्न। जब सैनिकों के शवों की कतार लग गई, कुरुक्षेत्र की भूमि लहू से लाल पड़ गई। उसी लाल मिट्टी बीच एक रथ का चक्र धस रहा। उसी लाल मिट्टी बीच एक रथ का चक्र धस रहा, जिसे जमीन से खींचने एक शूरवीर है खड़ा। जो सूर्य जैसा तेज है वो नाम जिसका कर्ण है। जो सूर्य है ललाट पे वो अंगराज कर्ण है। धरा से आज लड़ रहा, धरा से आज लड़ रहा, वो निस्सहाय हो गया। जब रथ का पहिया जा धसा, राधेय खुद से कह रहा, धनुष भी मेरा कट गया, कवच भी मेरा छिन गया। क्यों दिव्य अस्त्र रुष्ट हैं, धरा भी मुझसे क्रुद्ध है। कैसी विडंबना मेरे अनुज से मेरा युद्ध है। कैसी विडंबना मेरे अनुज से मेरा युद्ध है। कौन्तेय को ललकारते माधव उसे पुकारते, यही वो सूत पुत्र है जो धर्म के विरुद्ध है। क्यों गांडीव रुक गया, क्यों कर्ण को ना मारते। क्यों गांडीव रुक गया, क्यों कर्ण को ना मारते। केशव की सुन के बात गांडीवधारी बोला। केशव की सुन के बात गांडीवधारी बोला, सत्य ही तो कहते तात, यही कर्ण है वो जिसका कोई कुल ना कोई जात। मेरे पुत्र अभिमन्यु के भी वध में इसका हाथ, मेरे पुत्र अभिमन्यु के भी वध में इसका हाथ।
गांडीव हाथ में लिए वो कर्ण को ललकारता, गांडीव हाथ में लिए वो कर्ण को ललकारता, अधर्म पर वो धर्म की विजय का खंभ गाड़ता। अर्जुन की सुन के बात राधेय उसको बोला, अर्जुन की सुन के बात राधेय उसको बोला, काहे धर्म धर्म करे, काहे धर्म की ये बात, खुद अधर्म के ही रथ पे चढ़ के धर्म बांचते हो, खुद अधर्म के ही रथ पे चढ़ के धर्म बांचते हो, खुद के भाइयों से बैर खुद को धर्म मानते हो। तात भीष्म के जो सामने शिखंडी को ना लाते, गाजर मूली की ही भांति तुम सभी यूं कट जाते। गुरु द्रोण को असत्य की चिता में झोंक दिया, गुरु द्रोण को असत्य की चिता में झोंक दिया। धर्मराज भी तो धर्म का प्रमाण भूल गए, अर्धांगिनी को अपनी तुम जुए में हार गए। अरे अर्धांगिनी को अपनी तुम जुए में हार गए, अर्धांगिनी को अपनी तुम जुए में हार गए। पांचाल देश की वो शान अग्नि की सुपुत्री, उस पवित्र द्रौपदी के तुमने 5 भाग किए, उस पवित्र द्रौपदी के तुमने 5 भाग किए। मूर्खों, तुम्हारे साथ फिर भी वन वन भटकती, मुझे द्रौपदी स्वयंवर में जो भाग लेने देते, आज अंग देश की वो महारानी बनी होती। मुझे द्रौपदी स्वयंवर में जो भाग लेने देते, आज अंग देश की वो महारानी बनी होती। मुझे सूत पुत्र कह के मेरी जात पूछते हो, मुझे सूत पुत्र कह के मेरी जात पूछते हो। हूं मैं सूर्य का सुपुत्र, तुम सभी ये जानते हो। आके देवराज इंद्र मुझसे भीख मांगता है। हूं मैं दानवीर कर्ण, पूरा विश्व जानता है। हूं मैं दानवीर कर्ण, पूरा विश्व जानता है। मेरा धनुष मेरा कुल है, मेरे बाण मेरी जात। मेरा धनुष मेरा कुल है, मेरे बाण मेरी जात। मुझसे जात पात की तो बात करना नहीं तात, मुझसे जात पात की तो बात करना नहीं तात। एक मित्र है सुयोधन जिसके बड़े एहसान, एक मित्र है सुयोधन जिसके बड़े एहसान। कर्ण धर्म नहीं जाने उसकी मित्रता महान, कर्ण धर्म नहीं जाने उसकी मित्रता महान। पांडवों जो तुमने उम्र भर किया है अपमान, पांडवों जो तुमने उम्र भर किया है अपमान, उसे भूलना भी चाहूं मगर भूल नहीं सकता, उसे भूलना भी चाहूं मगर भूल नहीं सकता। कायरों की भांति जाति का घमंड करते हो, कायरों की भांति जाति का घमंड करते हो। महादेव की सौगंध, मधुसूदन का साथ अगर एक क्षण भी छोड़ो, उसी क्षण में इंद्रप्रस्थ को बना दो शमशान, उसी क्षण में इंद्रप्रस्थ को बना दो शमशान। कह के कर्ण कर्ण गूंजे कुरुक्षेत्र का मैदान, कह के कर्ण कर्ण गूंजे कुरुक्षेत्र का मैदान, कह के कर्ण कर्ण गूंजे कुरुक्षेत्र का मैदान। वीरों के बीच वीर जिसकी वीरता महान, स्वयं काल भी ठहर गया है एक झलक को पान। कौन्तेय से कौन्तेय का वो युद्ध घमासान, कौन्तेय से कौन्तेय का वो युद्ध घमासान। इतने में अर्जुन ने चढ़ा गांडीव पर कमान, इतने में अर्जुन ने चढ़ा गांडीव पर कमान। किया इंद्र का आह्वान, किया इंद्र का आह्वान, पढ़ा दिव्य मुक्त मंत्र, बुला अंजलि का अस्त्र, किया कर्ण पर प्रहार, अपने ज्येष्ठ को ही मार, निहत्थे पे किया वार, हुई धर्म की ये हार। राधेय के लहू से भूमि तृप्त हो गई, राधेय के लहू से भूमि तृप्त हो गई। पाके वीर गति आत्मा को मुक्ति मिल गई। अंतिम समय में स्वर्ण दंत भेंट कर गया। कर्ण मृत्यु के निकट भी महादान कर गया, कर्ण मृत्यु के निकट भी महादान कर गया। योग्यता के बावजूद वो अवहेलना सहता रहा, राजकुल में जन्म लेके स्वाधिकार से वंचित रहा। जीवन जिया वो ऐसा कि मिसाल बन गया। अधिरथ का लाल ऐसा कुछ कमाल कर गया, मर के भी न मर सके जो ऐसा नाम बन गया। वीरों में वीर कर्ण वो महान बन गया। कहीं बात अगर चलेगी सर्वश्रेष्ठ धनुर्धरों की तो, जो बात अगर चलेगी सर्वश्रेष्ठ धनुर्धरों की तो, जुबान पे तेरी सबसे पहले नाम कर्ण आएगा। जो बात अगर चली कहीं भी मित्रता निभाने की, जुबान पे तेरी सबसे पहले नाम कर्ण आएगा। जो बात अगर चली कहीं कर्तव्य को निभाने की, जुबान पे तेरी सबसे पहले नाम कर्ण आएगा। जो बात अगर चलेगी सर्वश्रेष्ठ दानियों की तो, जो बात अगर चलेगी सर्वश्रेष्ठ दानियों की तो, जुबान पे तेरी सबसे पहले नाम कर्ण आएगा, जुबान पे तेरी सबसे पहले नाम कर्ण आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिल छू लेंगे कविताएं सुनाकर, आपको मदहोश कर देंगे कहानियां सुनाकर, और आपके चेहरे पर मुस्कान ले आएंगे जोक सुनाकर। ये सब कुछ मिलेगा एक ही प्लेटफॉर्म पर, इंडे फिल्म्स वर्ल्ड। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और कमेंट करें और बेल आइकन दबाएं। थैंक यू। याद। किसी की याद एक ऐसी चीज होती है जो आपको जीने नहीं देती, और किसी की याद के सहारे ही आप जिंदगी गुजार लेते हैं। तेरी यादों में क्या जाने
कितना खोया जा सकता है। तेरी यादों में क्या जाने कितना खोया जा सकता है। एक ही गम है और उस पे भी कितना रोया जा सकता है। तेरी यादों की ये फसलें इस साल रही आबाद बहुत। तेरी यादों की ये फसलें इस साल रही आबाद बहुत। अगले बरस भी इन बीजों को फिर से बोया जा सकता है। अश्क नहीं आंखों में लेकिन दिल में कोई सैलाब उठा। अश्क नहीं आंखों में लेकिन दिल में कोई सैलाब उठा। रोने वालों ये बतलाओ कैसे रोया जा सकता है। जाने वो दिन कब आएगा जब काम सभी निपटा कर मैं। जाने वो दिन कब आएगा जब काम सभी निपटा कर मैं। शाम ढले फिर ये सोचूं अब चैन से सोया जा सकता है। तेरी मोहब्बत की वो इमारत टूट गई बर्बाद हुई। तेरी मोहब्बत की वो इमारत टूट गई बर्बाद हुई। उस मलबे को क्या जीवन भर तक के ढोया जा सकता है। तेरी खुशी के ही खातिर तो खुद को था तुझसे दूर किया। तेरी खुशी के ही खातिर तो खुद को था तुझसे दूर किया। तुझसे बिछड़कर ये जाना कि हंसकर रोया जा सकता है। पर अजीब सी बात यह है कि कोई आपको तन्हा छोड़कर चले जाता है और फिर भी आप उसी के ख्यालों में गुम रहते हो। कि तेरी जुल्फों के साए में खो जाने को जी चाहता है। कि तेरी जुल्फों के साए में खो जाने को जी चाहता है। तेरी आंखों की गहराइयों में डूब जाने को जी चाहता है। तेरी हर एक हंसी की वजह बन जाने को जी चाहता है। जब भी अकेला होता हूँ तेरे ही ख्यालों में खो जाने को जी चाहता है। सोचा ना था कि इस कदर मोहब्बत होगी। सोचा ना था कि इस कदर मोहब्बत होगी। और इस बात की भी खबर ना थी कि इस मोहब्बत की कदर तक ना होगी। अगर तेरी मोहब्बत आग है तो उस आग में जल जाने को जी चाहता है। तेरे ही ख्यालों में खो जाने को जी चाहता है। तेरी मोहब्बत मेरे लिए इबादत सी हो गई है। तेरी मोहब्बत मेरे लिए इबादत सी हो गई है। तेरी इस नफरत भरी मोहब्बत की आदत सी हो गई है। टूटा है दिल मेरा, टूटा है दिल मेरा, पर इस टूटे दिल से भी तुझे प्यार करने को जी चाहता है। तेरे ही ख्यालों में खो जाने को जी चाहता है। पर एक दिल टूटा आशिक क्या कर सकता है। अपने मर्ज की दवा लोगों से, दुनिया से पूछ सकता है। पर मेरा यकीन मानिए कि ताउम्र उसे इस दर्द की दवा नहीं मिलती। दिल टूटा तो मैंने पूछा एक टूटे दीवाने से। दिल टूटा तो मैंने पूछा एक टूटे दीवाने से। कैसे दुनिया इतनी बदली बस एक शख्स के जाने से। जाने कितने मौसम गुजरे उन शाखों के साये में। जाने कितने मौसम गुजरे उन शाखों के साये में। शाखें वही अब काटे मुझको पतझड़ के आ जाने से। तेरी फोटो बुक से निकली साथ में मेरे आंसू भी। तेरी फोटो बुक से निकली साथ में मेरे आंसू भी। और वो सब यादें निकली जो कैद थी एक जमाने से। तन्हा रातें तकिए गीले क्योंकि तू मौजूद नहीं। तन्हा रातें तकिए गीले क्योंकि तू मौजूद नहीं। बोलो भी क्या हासिल होगा मुझको यूं रुलाने से। दौलत छोड़ी रिश्ते छोड़े साथ में दुनियादारी भी। दौलत छोड़ी रिश्ते छोड़े साथ में दुनियादारी भी। और उम्मीद करे क्या कोई इश्क में एक दीवाने से।
तुम बॉटल तो ले आए हो, लेकिन इसको रहने दो। कैसे जाम पिए हम आखिर एक टूटे पैमाने से। इंडी फिल्म्स वर्ल्ड में बातें होगी शायराना। अगर पसंद है दिल की बातें तो लोगों को यहाँ का पता बताना। अगर आपको अच्छी शायरी सुनने का शौक़ है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलना। थैंक यू। जन्म दिया जिस माँ ने तुमको पाल पोस कर बड़ा किया, जिनके आशीषों ने धरती से अंबर तक खड़ा किया, बैठे पापा के कांधे पर दुनिया भर को घूम लिया। कष्ट समूचे दूर हुए जब माँ ने मस्तक चूम लिया। दिल से सदा दुआ निकली मेरे बच्चे आबाद रहे, पूजा और अर्चना में भी माँ को बच्चे याद रहे। जिन बच्चों की खातिर माँ खुद भूखी ही सो जाती थी, जिन बच्चों की खातिर माँ खुद भूखी ही सो जाती थी, ताजा खाना तुमको दे खुद बासी रोटी खाती थी। दौलत गाड़ी बंगला तुमको आज जरूरी लगता है, दौलत गाड़ी बंगला तुमको आज जरूरी लगता है, पर माँ का चश्मा बनवाना क्यों मजबूरी लगता है। थोड़े पंख लगे तो तुमने माँ से रिश्ता तोड़ दिया, थोड़े पंख लगे तो तुमने माँ से रिश्ता तोड़ दिया। खुद की खातिर महल और माँ को वृद्धाश्रम में छोड़ दिया। माँ के बिन क्या शेष बचेगा खुद की कहो कहानी में, माँ के बिन क्या शेष बचेगा खुद की कहो कहानी में। बेशर्मो तुम डूब मरो जाकर चुल्लू भर पानी में। मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे का चाहे जो भी अर्थ रहा, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे का चाहे जो भी अर्थ रहा, माता पिता दुखी हैं तो फिर सारा जीवन व्यर्थ रहा। एक बेटी है, माँ से शिकायत करती है जब वो घर से बाहर निकलती है। मेरी आंखों में बसती है वो दिल्ली की दामिनी, मेरी आंखों में बसती है वो बदायूं की बरबसी। मेरी आंखों को कचोटता है वह कलंक, चाहे वह जिस भी रूप में मिले। लेकिन जब हमारे फनों को फांस कर फप्तियां कसकर फंदा लगाकर मारने की कोशिश की जाती है, तो फिर चाहे वह भ्रूण हत्या हो या दहेज प्रथा, तब जाकर निकलती हैं ये पंक्तियां। क्या कहती है माँ से, क्या शिकायत करती है। माँ, आज फिर उस सुनसान गली में कोई आया था मेरे पीछे, अंधेरे की शक्ल लिए, और मैं तेज कदमों के साथ निकल आई बाहर की भीड़ तक। पलटकर देखा भी नहीं, तुम्हारी नसीहतें अब भी मुझे याद है। नुक्कड़ पर खड़े शोहदे नापते हैं गुजरने वालों की छातियां, उनकी अनर्गल बातें अनायास पढ़ी जाती है मेरे कानों में, और छलनी हो जाता है मेरा आत्मविश्वास पल भर में। पर मैं भी गुजर जाती हूँ सबंदे खा अनसुना कर, क्योंकि तुम्ही ने तो कहा था चलते वक्त मत लगना किसी के मुंह। पर माँ, तुमने नहीं बताया इनके खुले मुंह का क्या। उस दिन बस की कतार में किसी ने पीछे से कहा था मुझसे, आइटम लगती है बिल्कुल। मन किया पलट कर रसीद दो, पर तुम्हारी नसीहतों से भरी मेरी अंजरी और तुम्हारे डर ने मुझे भी डरना सिखा दिया। कल को यही ना फेंक दे मुझ पर तेजाब, अभी कल ही तो बदसूरत हुआ था अखबार का चेहरा। हर रोज कभी ऑफिस में, कभी बस की कतार में, कभी सड़क पर भीड़ का बेहिया हाथ कोशिश करता है मुझ तक पहुंचने की, और मैं तुम्हारे सीख के दुपट्टे में सिमटती जाती हूँ। एक रोज जो उसने भेज दिया था मेरी मुट्ठी में मुड़ा सा कागज,
मैं फेंक कर लौट आई, बिल्कुल जैसे तुमने कहा था मेरे बैग में जरूरत का सामान रखते वक्त। माँ, अब तो सड़क पर अकेली चलने से भी डरती हूँ। कल ही तो घसीट लिया चलती गाड़ी ने एक को, और आज उसकी आत्मा भटक रही होगी जैसे मोबाइल दर मोबाइल उसके रक्त रंजित शरीर की तस्वीर। माँ, अब तो सहनशीलता की दीवार भी धड़कने लगी है। कब तक वो हमारी छातियां नापते रहेंगे? कब तक उनकी जुबान यूं ही फप्तियां कसती रहेंगी हम पर? कब तक उनके बर्छी से हाथ हमारी मर्यादा को तार तार करते रहेंगे? कब तक दौड़ेंगी कारें हैवानियत के खेल का मैदान बनती रहेंगी? और माँ, तुम्हारी नसीहतें, तुम्हारा डर और तुम्हारी बेबसी कब तक हमें कमजोर और लाचार बनाती रहेंगी माँ? कब तक? मेरी हर जिद बिना सोचे वो झट से मान लेती है। मेरे सब दर्द वो आवाज से पहचान लेती है। करूं मैं लाख कोशिश अपने गम उससे छुपाने की, माँ रख दे हाथ माथे पर तो सब कुछ जान लेती है। अगर आपको भी है ऐसी संजीदा भरी शायरी सुनने का शौक, कविताएं सुनने का शौक, गजलों का शौक, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार की बात है, मैं और मेरा दोस्त हम घाटों पे बैठे थे और शाम इतनी सुहानी थी कि देखकर निकला क्या इश्क वाली शाम हो रही है। ये सुनकर बोला कि इश्क वाली शाम? अरे भाई, अब कहाँ वो शामें हैं? वो दौर तो कुछ और था, ये दौर कुछ और है। अब कहाँ वैसी शामें आ गई। और इसी बात से, इसी ख्याल से इस नज़्म ने जन्म लिया, शबे इश्क या इश्क वाली शाम, लव नाउ एंड देन। स्याही की चादर यूं माथे सजा के, हवा में वो सुरमे की रंगत मिला के, मुझे यकपयक ऐसा लगता है जैसे ये शब रात की ओर बढ़ने लगी है। ये शब रात की ओर बढ़ने लगी है। अभी चांद ने हल्का घूंघट ढका है, अभी तारों को भी नशा सा चढ़ा है, अभी तो चरागों ने अंगड़ाई ली है, अभी तो हवा भी ये शर्माई सी है। मगर किसको परवाह इन बातों की है, मगर किसको परवाह इन बातों की है कि सूरज ये डूबे या डूबे ये दुनिया, या साहिल पे लहरें उठें लेके सपने, झमाझम सी बारिश में छप छप छपा छप दो आधे बदन टिप टिपा टिप से भीगे। या आशिक शहर के यूं रातों को जागे, यूं डिजिटल पे चाहत खुली बट रही है, हमें क्या पड़ी थी, हमें क्या पड़ी है। हमें तो हर शब ही लगती है बस एक जैसी, कि जैसे नदी हो कोई कायनाती, वो बहती सदी से। भला क्यों हम अपने ही वक्तों में पलटें, उन्हीं शामों को फिर से सोचें भी क्यों हम, उन्हीं शामों को फिर से जिएं भी क्यों हम। वो शामें कि जिसमें खुमारी छुपी थी, एक आवारगी की जो लत सी लगी थी, कभी इस गली से कभी उस गली तक कदम बस मिला करके राहें भुलाना, कभी इस गली से कभी उस गली तक कदम बस मिला करके राहें भुलाना, उसी एक खुशबू का कस्तूरी बनकर उसे अपना मक्का मदीना बनाना। वो मंदिर और वो गिरजा, वो मंदिर से गिरजा के रास्ते में उसकी इबादत ही जैसे हो कायम जहन में। न जाने ये कैसे खबर ना हुई, न जाने ये कैसे खबर ना हुई कि वही ग्रेविटी का जो लेसन पढ़ा था, वो बचपन की कॉपी से बाहर निकलकर मेरे उसके अब दरमियां आ गया था। एक आवारा जो झल्ला फिरता रहा है, उसे मेहंदी की सब दुकानों से लेकर के रेशम गली का पता आ गया था।
मोहल्ले में उसकी झलक के बहाने, मोहल्ले में उसकी झलक के बहाने गुजरना हर एक शब मिशन जैसे कोई। वो पलटे तो लगता था मिल्की गैलेक्सी के चेहरे पे आई शिकन जैसे कोई। वो पलटे तो लगता था मिल्की गैलेक्सी के चेहरे पे आई शिकन जैसे कोई। कहाँ की थी शामें, कहाँ ला रहा हूं, कहाँ की थी शामें, कहाँ ला रहा हूँ। बिना वजह बातें हैं जिनके मुआनी भी सूखे पड़े हैं, ये तुमको दिखाएं। हर एक दौर में इश्क उतना ही मखसूस, उतना ही मुश्किल है, तुमको बताएं। कहो कहो सच कहो, आजकल कॉफी शॉफी मोहब्बत वोहब्बत क्या चढ़ने लगी है। कहो सच कहो, आजकल कॉफी शॉफी मोहब्बत वोहब्बत क्या चढ़ने लगी है। मुझे लग रहा है मानो न मानो ये शब रात की ओर बढ़ने लगी है। मुझे लग रहा है मानो न मानो ये शब रात की ओर बढ़ने लगी है। ये शब रात की ओर बढ़ने लगी है। जो भी एक फनकार है ढूंढता अक्सर, सब मिलेगा इन्हीं की चौखट पर। कविता